कैसे आप सब लोग वेलकम बैक टू अनदर गेम प्ले वीडियो। तो गाइस आज हम लोग खेलने वेलकम सॉरी गलत कर दिया। यो गाइस कैसे आप सब लोग वेलकम बैक टू अनदर न्यू गेम प्ले सीरीज। तो गाइस आज हम लोग खेलने जा रहे हैं एक न्यू गेम जिसका नाम है मर्ज एनिमल्स 3D। चलो शुरू करते हैं। Games by app Merge Animals 3D। ये देखो ऐसा मिलता कुछ भाई, ये देखो के बाद है जी दिया लगा दो बस। ये देखो इसका कलर देखना, अभी कलर देखो, ये देखो भाई इनका कलर देखो, अच्छे से दिखा देता हूँ। कलर देखो आप लोग, कलर देखो आप लोग इस पंख का। चलो शुरू करते हैं। यहाँ पे है एक बटन ना जिससे शुरू दिखा दूंगा बाद में। मुझे भी समझ नहीं आया था बीच में, एक बार तो मुझे भी नहीं समझ आया था कहाँ पे स्टार्ट करने का बटन, पर बाद में हो गई। भाई ये लोग कैसे ही आए होंगे। चलो इधर चलते भाई। मैं तैयार होता देखो कैसे हूँ। उधर एक बंदा तो लेवल 7 पे आ गया। सॉरी मैंने किया हुआ था एक। भाई ऐसे मैसेज भेजे हैं ये लोग, मैं भी भेजा हूँ पूरे। जीत गए भाई। न्यू एनिमल गेट तो करता हूँ मैं सारे। मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। सो के गाइस बहुत लंबी थी वो ऐड। चलो जो हो गया। ये देखो यहाँ पे है स्टार्ट करने का बटन, अच्छे से दिखा देता हूँ। ये है स्टार्ट बटन। चलो इसको रखो ऊपर। न्यू एनिमल जो है अपना टाइगर। फास्ट भागने के लिए लेग्स तो हो गई भाई। लेग्स देखो कैसी सी है। ये लगा ईगल का इफेक्ट, ये लगा क्रोकोडाइल का इफेक्ट, ये लगा अभी मकड़ी का इफेक्ट, ये लगा अभी जिराफ का इफेक्ट। भाई पूरा एनिमल में हो गए। उधर कहीं पे इंसेक्ट है, कहीं पे एनिमल। भाई लोग चौंक रहे देखो कैसे पहले पहुंचू। देखा सबसे पहले अपन ही पहुंचे। देखो मैसेज भेजा कैसे पीछे आ गए लोग। यार चलो कोई बात नहीं। यहाँ पे कह रहा हूँ सीधा फिनिश लाइन है, कोई टारगेट नहीं है तो कोई बात नहीं। भाई स्पीड देखिए। शार्क, न्यू एनिमल इज शार्क। एक करके साइड लो। तो बाजू देखना कैसी लगती है अभी। बाजू देखो उससे पहले ही जो लगी होती है वो हट जाती है, फिर किस तरीके से कोई बता नहीं सकता। चार होगी। आपको मैं बता दूं अभी ये अनलॉक होएगा।
ये लॉक होएगा अभी। चलो शुरू करता हूँ। भाई ये देखो कैसे से करता हूँ, नीचे बढ़ने दूंगा। पीछे उधर खाली था यार। साइड में खाली बड़ी थी दीवार, दिखते नहीं है उसको। अल्लाह अद्दे न खरीसे थोड़ी सी इसकी और देखो। छोड़ गया। अभी स्विम के लिए है, अभी स्विम के लिए भी है। इसमें आएगा मगरमच्छ का काम। मुझे ये नहीं समझ आती, ये गन्ना के इंजेक्शन है, पूरा इंजेक्शन गन्ना है। मेरी लाते तो गई भाई। चलो चलो चलो। दूसरी ओर से ही चला जाता। चलो कोई नहीं, जल्दी टूट गई। ये भी लेवल पार पार पार। ये भी हो जाए, इसको भी गट्ट करके। यार बड़ी लंबी है। आपको दिखाई देता हूँ कितनी बढ़िया ये है। ये देखो अभी 7 मिनट का टाइम हुआ, 8 मिनट का कुछ हो जाएगा। देख लो अभी या नीचे भी नंबरिंग का है इधर। हो ही गया 8 मिनट का टाइम। ओके का बस इसके साथ एक मैच और लगाऊंगा, सही लगाएगा क्या होता है इसका। देख बनता है क्या बन रहा है। हाँ शार्क की बैकबोन बनेगी। बस एक मैच खेलेंगे इसके साथ, फिर वीडियो एंड। ये देखो कैसा सही लगता है यहाँ पे पंख के साथ ये। अभी पूंछ निकलेगी। भाई ये देखो, ये जिराफ का इंजेक्शन लिया मैंने। मैं इसको अगर यहाँ पे भी लगाता हूँ ना, इफेक्ट बंदे पे ही जाएगा। ये देखो कैसी है, बड़ी फनी लगती है यार। कार बन गई, अब जीप सी बन गई। पहले ऐसी साइकिल से जो क्या ही बोलूँ भाई। पूरे देख के ही रहेंगे आरसी को। इसके बाद प्लेन के बाद हेलीकॉप्टर कैसा बनता है, हेलीकॉप्टर के बाद प्लेन बनता है। देखते हैं कैसा जाता है। भाई पूरी स्पीड में जा रहा।
ओ भाई इधर से जाऊंगा। इतना टाइम भाई, ये भी अच्छा गया, इसमें भी विन नहीं हुई। तो ओके, इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।